कई पेरेंट्स, आपने काफ़ी बार नानी और दादी को ऐसा बोलते हुए सुना होगा कि अभी बच्चे को सर्दी जुकाम है तो बनाना, ऑरेंज और कोकोनट वाटर नहीं देना चाहिए। आर दे राइट? नहीं पेरेंट्स, अगर बच्चे को सर्दी जुकाम है तो हम ये सभी चीज़ें दे सकते हैं। बनाना, नारियल पानी, ऑरेंज, ये सभी न्यूट्रिशियस फूड है। इसमें पोटेशियम, मैग्नीशियम, विटामिन, एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत ही अच्छी मात्रा में मिलते हैं। ये न्यूट्रिशियस फूड है, इससे इम्यूनिटी बूस्टअप होती है और इससे हाइड्रेशन भी प्रोवाइड होता है। होप दिस हेल्प्स।